आज हम करने वाले हैं एकदम जल्दी जल्दी। तो 3 2 1 हमें कुछ नहीं लिखना है, बस WHD लिख देना, ये लिख देता ना। तो 3 2 1 एंड स्टार्ट। अगर हल्का सा भी रॉन्ग हो गया तो फिर मिटा के करना पड़ेगा। अगर मैं अच्छी टाइपिंग जल्दी जल्दी कर रहा हूँ तो लिखना ओपी टाइपिंग कमेंट्स में, और अगर गंदी कर रहा हूँ तो लिखना लल्लू टाइपिंग। ठीक है, कमेंट करना मत भूलना, लाइक भी कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना। अबे अबे, देखा, ये देखो, ये देखा देखा, रेड होता है पूरा। ये क्या हुआ? WSG गेमर टेस्ट खत्म खत्म, बस इतना ही था। रीस्टार्ट करते हैं, इतना छोटू सा था, फिर करेंगे। हायो, इस बार पहले से कम टाइम में करूंगा। पहले 47 सेकंड्स लगाए थे ना। अब मैं ये इस पे नहीं ध्यान दे सकता कि मैं कितने सेकंड में कर रहा हूँ, लेकिन आप कमेंट में लिख सकते हो ज़रूर। वन सेकंड हो गए भाई, 47 सेकंड से कम करना है। कितनी देर का और बचा है? इस बार मैंने कितनी देर में किया? आप कमेंट में देख के बताना कि मैंने कितनी देर में किया। ठीक है, तब तक के लिए वेट अ सेकेंड, मैं इतना जल्दी बात थोड़ी ना बोलूंगा। अभी तो बचा है असली ड्रामा। इस बार मैं तोड़ूंगा वर्ल्ड रिकॉर्ड, मतलब वर्ल्ड रिकॉर्ड नहीं, मतलब मेरा जो पिछला रिकॉर्ड था उससे भी ज्यादा। एक सेकेंड, पंखे की आवाज आ सकती है थोड़ी, उसके लिए सॉरी। तो अब हम एक बार फिर करेंगे, और इस बार इतना तेज करेंगे कि किसी ने सोची ना होगी। मैं जोगिंदर क्यों बन गया? अरे यार, ओ बहुत तेज मार लिया। तो एक सेकंड में आपको मिलता हूँ कुछ एक सेकंड के बाद, क्योंकि अभी मुझे आ गया है कुछ तो काम आया है। वो वाला काम मुझसे बोल लेना, इमरजेंसी। तो हाँ, मैं वापस आ गया हूँ। इस बार मैं फिर से रिस्टार्ट कर रहा हूँ।
अभी तक मुझे बहुत ही कम टाइम हुआ है। तो कितना लंबा है? लंबा है? हो गया। 30 सेकंड में हुआ है शायद। आप बताना। और तब तक के लिए एकदम तब तक के लिए बाय बाय। और कुछ दिनों हम मिलेंगे आपको सीधा होली पे। और तब तक के लिए मिलते ही नजरों से नजरों को चुराए, कैसी है तेरी जो तू पापों को झुकाए। अब जो पोशीदा है उसको निहारे तू, और जो अलविदा है उसको डाले तू। तेरी झलक शर्मी शिवानी नैना मदक भर भी, तेरी झलक शर्मी शिवानी कर दो हल्दी। बाय।